हेलो गाइस, आज मैं बताने जा रहा हूँ नए एयर कंडीशनर्स के बारे में जो इंडिया में लॉन्च हो चुके हैं और जिनका प्राइस भी कम है। तो पहला है कैरियर 1.5 टन 3 स्टार इंटरवर स्प्लिट एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 33,990। ये 1.5 टन कैपेसिटी का है, 3 स्टार रेटिंग है। और दूसरा है ब्लू स्टार 1.5 टन 3 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 34,490। यह है 1.5 टन कैपेसिटी का, 3 स्टार रेटिंग है। यह है वोल्टास 1.5 टन 5 स्टार विंडो एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 30,999। ये 1.5 टन कैपेसिटी का है, 5 स्टार रेटिंग है और विंडो वाला है। यह है वोल्टास 1.5 टन 5 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 37,999। यह है 1.5 टन कैपेसिटी का, 5 स्टार रेटिंग है और इन्वर्टर स्प्लिट है। यह है पैनासोनिक 1.5 टन 3 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी, जो कि 35,990 का है। ये 1.5 टन कैपेसिटी का है, 3 स्टार रेटिंग है और इन्वर्टर स्प्लिट है। यह है पैनासोनिक 1 टन 5 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 37,490। यह है 1 टन कैपेसिटी का, 5 स्टार रेटिंग। यह है LG 1.5 टन 3 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 40,390। यह है 1.5 टन कैपेसिटी का, 3 स्टार रेटिंग है, इन्वर्टर स्प्लिट है। यह है ब्लू स्टार 1.5 टन 5 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 40,499। 1.5 टन कैपेसिटी है, 5 स्टार रेटिंग है और इन्वर्टर स्प्लिट है। यह है IFB 1.5 टन 4 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 48,990। ये 1.5 टन कैपेसिटी का है, 4 स्टार रेटिंग है, इन्वर्टर स्प्लिट है। यह है स्प्लिट एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 44,990। इसका कैपेसिटी है 1.5, 5 स्टार रेटिंग है, ट्विन इन्वर्टर स्प्लिट। यह हिचाई 1.5 टन 3 स्टार विंडो एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 28,499। ये 1.5 टन कैपेसिटी का है, 3 स्टार रेटिंग है, विंडो वाला है। यह है पैनासोनिक 1.5 टन 5 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 42,990। यह है 1.5 टन कैपेसिटी का, 5 स्टार रेटिंग का और इन्वर्टर स्प्लिट है। यह है ब्लू स्टार 0.8 टन 3 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी, जिसका कॉस्ट प्राइस है 27,999। यह है 0.8 टन कैपेसिटी का, 3 स्टार रेटिंग और स्प्लिट भी होता है।